हाँ, छोड़िए। परफेक्ट। नीतू मैडम है, जानते हैं उनको क्या प्रॉब्लम है? थोड़ा सा बताइए मैडम, तो आप जो बता रहे थे, आपको एक तो हिल में पेन आ रहा है। हम्म। लोअर बैक में आपको पेन है? हाँ, थाइस तक भी आता है आपको पेन? हाँ, लेफ्ट साइड में कम है आपको, राइट साइड में ज्यादा? क्या हील में भी आपको दोनों तरफ है? तो राइट में ज्यादा है कि लेफ्ट में ज्यादा है? दोनों में same है। जो कमर में पेन आता है, क्या वो भी दोनों तरफ इक्वल है या किसी एक तरफ आपको ज्यादा फील होता है? राइट पे ज्यादा होता है। जब आप सुबह में सो के उठते हैं उस समय हील का पेन कैसा रहता है? हम्म। हम्म। सो के रात- हाँ। हम्म, तब पेन आता है आपको? और इसको कितना टाइम हो गया आपका जो ये हील वाला पेन है? 4 to 5 ईयर आपको हो गए हैं। हाँ। तो आपका थायराइड, ब्लड प्रेशर और कोई इसमें कोई इशू नहीं है ना आपका? कोई मेडिसिन ले रहे हैं आप उसमें? ठीक है, एक बार सीधे लेटेंगे आप, मुझे दिखाइए कि हील का पेन आपका कैसा है। हील पेन की अगर मैं बात करूं तो वो पेन ये वाला पॉइंट है। ठीक है, ये लेफ्ट फुट का हो गया। कभी इस तरफ यहाँ पे इधर में कोई पेन आता है? हमेशा होता है। और ये मैं आपका अगर मैं राइट साइड की बात करूं तो क्या ये वाला एरिया में पेन है? सेम ये वाला एरिया भी इनका इन्वॉल्व है। और और इसके पीछे ये कभी पेन आता है आपको? ये दोनों में सेम ही जगह है। इनका काफ और जो ये है ये भी आपका टाइट है। वॉक का आपका कुछ ये रहता है, वॉक वगैरह होता है आपका? रूटीन? रूटीन में नहीं? इसका भी देखेंगे, इसमें काफी कितनी छोटी सी लूज रिलैक्स कीजिए। टाइटनेस इसमें भी है और फिर ये बीच में टाइट फील हो रहा है। पूरे फुट में नीचे सोल में यही करता है कि ये एक बार उल्टे लेंगे। पेन एरिया, ये एरिया है पेन का, ये वाला। हम्म, ये रहता है। तो इसमें आपको राइट साइड ये ज्यादा है और ये फिर आपको इस एरिया में ये हिप में आता है। अपर थाइस तक यानी कि इस एरिया। ये नर्व का कंप्रेशन है आपको, नर्व का कंप्रेशन है जिसकी वजह से आपको ये पेन आ रहा है। नर्व के ऊपर प्रेशर है, जबकि स्पाइन नर्व के ऊपर प्रेशर है, नर्व की सप्लाई यहाँ से होती है, वो नीचे तक जाता है, उसकी वजह से ये पेन आ रहा है। ओके। कभी इधर ये तो कभी पेन
ये राइट साइड में, दिस वन, मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो गर्दन तक आता है वो कौन सा ये राइट, इस तरफ राइट साइड है ना, ये राइट, वन। हाँ तो ये क्या, ये क्या है, ये वाला है, ये वाला इधर नहीं है। इधर है। तभी तेरी में पहना है, ये खाली नहीं है। सर रेयर केस में आ जाता है, लेकिन सर मैं एक पेन का ऑयल यूज करती हूँ, उससे रिलैक्स मिल जाता है लगाने के बाद, जड़ी बूटी वाला ही है। मोस्ट ऑफ सर ये राइट हैंड साइड ही जो है ना, पेन के लिए इधर ही है ना मोस्ट ऑफ होता है। मेरी मैक्सिमम प्रॉब्लम आपका इधर ही है, ये इधर ही एग्जैक्टली, हो रहा है। एग्जैक्टली। क्या मैं ऐसा मानूं हील में तो दोनों तरफ इक्वल है, हील में तो कोई हाँ, डिफरेंस हील में दोनों इक्वल है। नहीं। एक बार बैक की तरफ सुपर उठाएंगे, सामने सुपर उठाएंगे, हाँ ओपन। जब आप ये उठा रहे हैं यहाँ पर, तो अभी तो कोई पेन नहीं है आपको इस मोमेंट में, इधर अनकंफर्टेबल लग रहा है आपको, ये पॉइंट है। ठीक है, ओके, ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं, प्लीज लेट जाइए, ठीक है। गहरा सांस लेंगे, फुट बिल्कुल लो, बिल्कुल रिलैक्स। ओके, सबसे पहले आपका एरिया यही है, ये ओके, ठीक है। ये वाला दिखाइए, ढीला छोड़ेंगे, गहरा सांस लीजिए, परफेक्ट, ओके, ढीला छोड़िए, रिलैक्स, ओके, हाँ, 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 फिर से गहरा सांस लीजिए, छोड़ेंगे, फिर से कीजिए, हाँ, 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 गहरा सांस, ओके, छोड़िए, हाँ, एक डीप ब्रीथ, छोड़िए, हाँ, वेरी गुड, ओके, जितना रिलैक्स रख सकते हैं उतना रिलैक्स रखना है। हाँ, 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 दोनों घुटने मोड़ेंगे, गहरा सांस लीजिए, फिर से गहरा सांस, छोड़ दीजिए, परफेक्ट,
फिर से हल्का टर्न देंगे उधर। परफेक्ट, छोड़ दीजिएगा ढीला। टेक डीप ब्रीथ। परफेक्ट। पोजीशन ये रखना। टेक डीप ब्रीथ। आप ये बताइए आपको। टेक डीप ब्रीथ। थोड़ी। टेक डीप ब्रीथ। दोनों घुटने पास पास लेके आइए। हाँ, ताकत लगाइए, ताकत लगाइए, ताकत लगाइए। और ताकत, थोड़ा थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और। हाँ, हाँ। फिर से ताकत लगाइए। दोनों घुटने पास पास लेके आना है। और थोड़ा और फोर्स लगाएंगे, और फोर्स लगाएंगे, और फोर्स लगाएंगे, और फोर्स लगाइए। हाँ, बस। दूर करेंगे दोनों घुटने। वेरी गुड। वन मोर टाइम। और ताकत, थोड़ा और, थोड़ा और। बस। जी, बस। फिर से गहरा सांस। ओके। ये हाथ ऐसे रखेंगे। एक डीप ब्रीथ। ग्रिप नहीं छोड़ना है। फिर से गहरा सांस लेंगे। पेन वाला एरिया यही है ना? ये छोड़ दो, छोड़ दो। परफेक्ट, परफेक्ट। हाँ, ग्रिप बना के रखिए। एक डीप ब्रीथ अगेन। ब्रीथ आउट। फिर से हाथ ग्रिप की। दूसरा साइड। ढीला छोड़िए। रिलैक्स, फिर से। हाँ, हाँ, परफेक्ट। दोनों हाथ करके पीछे ले। पहले ऊपर लेके आइए। ठीक है। आपको पीछे की तरफ लीन होके लेटना है, आराम से। डोंट वरी, लेट जाइए। गहरा सांस लीजिए। टेक डीप ब्रीथ। परफेक्ट। रिलैक्स। यस। टेक डीप ब्रीथ। रिलैक्स।